हेलो दोस्तों। तो आपने दोनों क्लिप देख ली। पहली वाली जो क्लिप देखी है आपने, उसमें जो इंजन का जो साउंड है, उस साउंड को दूर करने के लिए मुझे पूरी गाड़ी को रिबिल्ड करना पड़ा, इंजन को। ठीक है ना। और उसके बाद में जो दूसरी क्लिप आपने देखी है, वो रिबिल्ड करने के बाद की है। तो उसमें वो जो साउंड है वो ख़त्म हो गया है। ख़त्म कैसे किया है उसके सारे वीडियोस डले हुए हैं। आप मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए, TVS अपाचे के नाम से। अभी फ़िलहाल तो मैं आपको गाड़ी चला के दिखाता हूँ, स्टार्ट करके कैसी साउंड आ रही है, देखिए आप। चलिए मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, अब वो आवाज़ नहीं है बड़बड़ बड़बड़ कर रही थी जो पहले। ठीक है, काफ़ी अच्छी साउंड हो गई है। अब आप सुन ही सकते हैं, देखिए। अब वो पहले जैसी आवाज़ नहीं है इसमें। तो ओवरऑल अच्छा रहा। हाँ, लेकिन एक ज़रूरी बात आपको बताऊं कि मैंने इस गाड़ी को जब इंजन स्टार्ट करके देखा था तो उस टाइम पे इसमें आवाज़ थी। ठीक है ना। उसके बाद मैंने इसका फिर क्लच खोला था। तो क्लच खोलने के बाद में एक बेरिंग रहता है इस क्लच के अंदर। ठीक है। तो वो बेरिंग और चेंज किया था, तो उससे काफ़ी अच्छी आवाज़ हो गई है। मतलब अब वो आवाज़ नहीं आ रही है। छोटा सा बेरिंग रहता है, वो यहाँ पे रहता है, इसमें छोटा सा। ठीक है ना। तो वो मैं दिखा देता हूँ कहाँ पे कैसा है बेरिंग। एक मिनट, मैंने काफ़ी सारे बेरिंग्स मैंने बदल डाले थे। ये है वो बेरिंग, 6001 का ही है, क्लच में लगता है। ठीक है ना। उसमें बस ये एक दोनों तरफ ये नहीं होता है, मतलब ये जो रोलर दिख रहे हैं ये इधर से भी दिखते हैं, ये प्लास्टिक का कवर नहीं होता उसमें। तो वो और चेंज किया था मैंने, तो उससे काफ़ी आवाज़ दब गई है। ठीक है। तो कुल मिला के ये है कि अच्छा रहा। इंजन हमने बना लिया खुद ही घर पे, ये एक बड़ी बात है। और अब मज़ा आ रहा है चलाने में गाड़ी। फिर से स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, फिर से स्टार्ट, फिर बंद, फिर से स्टार्ट। ठीक है। तो कुल मिला के ये है कि मज़ा आ गया, अच्छा रहा सब। अच्छी तरह रीबिल्ड हो गया। आवाज़ भी, जिस आवाज़ से हम परेशान थे वो आवाज़ भी ख़त्म हो गई। और अभी कुछ दिन और चलेगी ये, तो इसके बाद में और फ्री होएगी। ठीक है ना। और उसका साउंड जो है वो दबेगा, क्योंकि ऑयल का जो सर्कुलेशन है वो इंजन के अंदर जाएगा, तो फिर ये और अच्छे से काम करेगी। तो चलिए, आज के वीडियो में इतना ही।